खांसी के घरेलू उपचार। नंबर 1, 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी में तुरंत राहत मिलती है। नंबर 2, 1 चम्मच अदरक का रस 1/4 शहद में चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। नंबर 3, मूली का रस और दूध को बराबर मिलाकर 1-1 चम्मच दिन में 5-6 बार लेने से खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 4, शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर खाने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। नंबर 5, हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी। नंबर 6, भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 7, त्रिफला और शहद को बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 8, तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से खांसी में जल्दी फायदा मिलता है। नंबर 9, सूखी खांसी में पिसी काली मिर्च को घी में भूनकर खाने से खांसी में राहत मिलती है। नंबर 10, बतेसे में काली मिर्च डालकर चबाने से खांसी में आराम मिलता है।